सो गाइस, ये है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ऑफ गौतम बुद्ध नगर नोएडा। फाइनली 5 बज चुके हैं, छुट्टी हो चुकी है कोर्ट। तो देख सकते हैं बारिश से पूरी सड़कें भीगी हुई है। तो मैं आज जब मैं मॉर्निंग में आ रहा था तो मेरी वाइट ड्रेस जो है वो पूरी तरह से गीली हो गई थी, जिस कारण मुझे जो है ऑटो से आना पड़ा दूसरी ड्रेस चेंज। तो फिलहाल मैं बात करते करते मैं आ गया हूँ पैदल चलते हुए कलेक्ट्रेट ऑफिस के पास, जो कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ठीक पास में है। तो इस प्रकार का जो है आज मौसम नोएडा में बना हुआ है। तो आज हम बारिश की वजह से कहीं घूमने नहीं जाएंगे, इसलिए इतना ही।